हे गाइस, वेलकम इन माय चैनल रानी क्रिएशन ब्लॉग। सो फ्रेंड्स, कैसे हैं आज आप लोग? तो आपको जैसा कि थंबनेल से ही पता लग रहा होगा, हम लोग आज जाने वाले हैं पीकॉक देखने। तो ये देखिए, मैं वॉक पे निकली थी और वहाँ मुझे बहुत सारा पीकॉक्स दिखा। तो मैं सोची क्यों ना वीडियो बनाकर अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने व्यूअर्स के साथ इसे शेयर किया जाए, क्योंकि ये बहुत ब्यूटीफुल है। जब आप निकलेंगे घूमने के लिए तो ये बहुत ज़्यादा, ये गुजरात का है गाइस। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ कितने सारे पीकॉक्स हैं जो इधर से उधर घूम रहे हैं। मैंने बहुत ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं बनाया है, छोटा सा बनाया है, ताकि आप लोग भी इंजॉय कर सकें कि सुबह जब यहाँ निकलते हैं तो जब मॉर्निंग में पीकॉक को देखते हैं, मोर को, तो कितना अच्छा फील होता है। तो आप भी इस वीडियो के थ्रू देख सकते हैं कि कितने सारे पीकॉक्स हैं, फीमेल भी हैं और मेल भी हैं, बहुत तरह के हैं। और ये जो है वो पूल पे बैठी हुई है और इधर उधर का नज़ारा देख रही है। काफ़ी सुंदर है ये। इधर पूरा जंगल टाइप का ही एरिया है, बहुत सारे पेड़ हैं, झाड़ी हैं और सब में पीकॉक भरे पड़े हैं। सो गाइस, आप वीडियो लास्ट तक देखिए और आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें फ्रेंड्स, और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। और आप देख सकते हैं कि कितने सारे पीकॉक्स हैं। मैं बहुत सारी इसमें फ़ोटोज़ भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, जिसमें कि पीकॉक्स जो हैं कितने ब्यूटीफुल लगे हैं, आप देख सकते हो। यहाँ कैक्टस का पेड़ है, इसके पीछे भी बहुत सारे पीकॉक्स छुपे हुए हैं। यहाँ से हम लोग गुजर रहे हैं, आगे जो है एरिया, इसमें भी बहुत सारे पीकॉक्स आपको देखने को मिलेंगे। सो लेट्स सी। और इसमें आप लोगों को सुनाई पड़ रहा होगा पीकॉक्स का बहुत ज़्यादा साउंड भी आ रहा है। तो आपने सुना कि पीकॉक का आवाज़ कितना प्यारा होता है, स्वीट सा होता है ना। तो ये देखिए, कुछ फ़ोटोज़ हैं पीकॉक की जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ गाइस। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग और ब्यूटीफुल रहा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक के लिए बाय। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।